अभी के समय में लोग अपने स्मार्टफोन में अलार्म सेट कर लेते हैं, लेकिन साल 19 से पहले लोग कुछ इस तरह की अलार्म घड़ी का यूज करते थे। लेकिन इससे भी पहले लोगों के पास कुछ खास तरह की अलार्म घड़ी हुआ करती थी। लेकिन गजब की जानकारी पाने के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। इन एनालॉग्स अलार्म घड़ी से पहले दुनिया की सबसे पहली घड़ी ये थी। इस अलार्म घड़ी की खास बात ये थी कि ये सिर्फ सुबह के 4 बजे ही बजती थी। लेकिन जब दुनिया में अलार्म घड़ी का आविष्कार नहीं हुआ था, तब लोग मोमबत्ती को ही अलार्म घड़ी बना लेते थे। मोमबत्ती को स्टील या लोहे की प्लेट पर रखा जाता था और मोमबत्ती में कुछ कीलें फंसा दी जाती थीं, और जैसे जैसे मोमबत्ती पिघलती थी, कीलें अपने आप प्लेट में गिरकर आवाज करती थीं। बस यही आवाज अलार्म घड़ी का काम करती थी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।